अगर गलती से किसी ने मेरे अकाउंट में 3 करोड़ रुपए डलवा दिए तो 1 करोड़ का तो लूँगा घर, 1 करोड़ की लूँगा गाड़ी और बचे हुए 1 करोड़ को डोनेट कर दूँगा। पर फिर यार मेरे पे खर्चा नहीं बचेगा, सारा पैसा तो ख़त्म हो जाएगा। 1 करोड़ नहीं, ऐसा करूँगा सिर्फ 1 लाख रुपए डोनेट करूँगा, बाकी 99 लाख रुपए अपना खर्चा रखूँगा। अब मन से करना चाहिए, चाहे कम करो या ज़्यादा करो। मैं गिरा होया बंदा जमा नीच बल्ली है।